You were absent last class because of school exam or something. Next is a combination of dielectrics. Inside the plate of capacitors, suppose there is a multiple dielectrics connected in different way. Like the whole gap is D, but it is not completely filled by a single dielectric. This is filled with different dielectrics. Like the first one has a thickness of T1 and capacitors equivalent dielectric constant is K1. Second dielectric is thickness T2 and dielectric constant K2. Thickness is T2. And the third one is dielectric constant K3 and thickness is T3. The area of each slab is same as that of plate of the capacitor. And we have to find the capacitance of this. This is the first combination of series. So what can we do? In all of these three capacitors, three dielectric, electric field will be different. पहले वाले में E by K1, दूसरे में E by K2, तीसरे में E by K3. But the sum of potential drop across these three, V1 plus V2 plus V3 will be the total potential applied. So, ऐसा केस किसमें था जिसमें potential divide हो जाता है and the total potential is a combination. It can be assumed as series combination. So, what we can do is, हम इस एक capacitor को three different capacitor में divide कर सकते हैं. Each capacitor fully filled with the dielectric of dielectric constant K1. पहले वाले के लिए K1 thickness T1, second वाले के लिए K2 thickness T2, third वाले के लिए K3 and thickness is T3. First capacitor is this one which has only the first one, K1. K1, this thickness will become T1. Second one, this is K2. This take a thickness T3 and dielectric constant is K3. So we can assume that there are these three capacitors, each one of them are connected in series. Or usse hum iska equivalent capacitance calculate kar lenge, first thing. And we can also calculate the equivalent dielectric constant of this combination. So if we consider this as three different capacitors, C1, C2, C3 in series, and the capacitance of C1, so we can calculate this equivalent capacitance by assuming these three connected in series, where C1 will be K1 epsilon naught A by T1, C2 will be K2 epsilon naught A by T2, and C3 will be K3 epsilon naught A by T3. These are the three capacitors connected in series. So series ka hum formula apply kar lenge. Another question comes, what is the equivalent dielectric constant of this combination? Instead of these three different slab, if you want to introduce one single slab, what should be its equivalent capacitor, equivalent dielectric constant? Agar hum in teenon ko hata ke ek single dielectric dal de, us single dielectric slab ka dielectric constant kitna hona chahiye, which will give exactly same amount of which will give exactly same amount of capacitor.
T1 plus T2 plus T3. Area is A. So C equivalent को हम लिख सकते हैं K epsilon naught A upon total distance which is T1 plus T2 plus T3. क्वेश्चन में ऐसा कैलकुलेट करने को आता है, कैलकुलेट दी इक्विवेलेंट डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट. ऑफ दिस कॉम्बिनेशन तो उसके लिए हम फिर फॉर्मूले में पुट कर देंगे वैल्यू. 1 अपॉन सी क्यूरेट इज 1 अपॉन C1 प्लस 1 अपॉन C2 प्लस 1 अपॉन C3. This will become T1 plus T2 plus T3 divided by K equivalent epsilon naught A. That will be equal to T1 divided by K1 epsilon naught A plus T2 divided by K2 epsilon naught A, T3 divided by K3 epsilon naught A. Epsilon naught A, epsilon naught A get cancelled. और यहां से हम टी के इक्विवेलेंट की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं. इक्विवेलेंट डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट विल बी T1 प्लस T2 प्लस T3 डिवाइडेड बाय T1 बाय K1 प्लस T2 बाय K2 प्लस T3 बाय K3. दिस इज द इक्विवेलेंट डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ दिस कॉम्बिनेशन. बेटा समझ में आ कर क्या रहे हम? Yes. This is not a series combination of capacitor. This is series combination of dielectric slab inside the capacitor. एक बार पिछली स्लाइड पे आना. हाँ बेटा बिल्कुल. राइट. सो इक्विवेलेंट डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ दिस कॉम्बिनेशन हम तीनों डाइइलेक्ट्रिक को हटा के एक सिंगल अज्यूम कर लेंगे एंड देन द इक्विवेलेंट इज के इक्विवेलेंट. ओके सो दिस इज इक्विवेलेंट डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट एंड डाइइलेक्ट्रिक डालने पे ओवरऑल कैपेसिटेंस कैसे कैलकुलेट करेंगे. सेकंड केस इज पैरेलल कॉम्बिनेशन. सो व्हेन द डाइइलेक्ट्रिक थिकनेस इज सेम एज द गैप बिटवीन द प्लेट्स बट एरिया इज नॉट सेम एज द एरिया ऑफ ईच प्लेट. This dielectric is constant, is dielectric constant is K1. Thickness is same as the plate gap and area is A1.
Second dielectric, dielectric constant K2, area is A2. Third one, dielectric constant K3 and area is A3. So these three capacitors, now because they are connected between the same plates, this positive plate is at same potential, another negative potential is at same plate is at same potential. So every capacitor can be assumed having the same potential difference. So there are three different capacitors. First one is having only K1 inside. The dielectric constant of K1, area A1. Second one is dielectric constant K2, area A2. Third one is dielectric constant K3 and area A3. Area A1, distance is D. K2, area A2, distance is D. K3, area is A3, and distance is again D only. These three capacitors are connected in parallel, C1, C2, C3, and equivalent capacitance will become C1 here is K1 epsilon naught A1 by D. C2 here is K2 epsilon naught A2 divided by D. And C3 is K3 epsilon naught A3 divided by D. All three in parallel. So C equivalent is C1 plus C2 plus C3. The sum equivalent capacitance nikalenge of this combination. And again, if we assume as a single plate, having the dielectric constant K equivalent. When tino ko hata gaya, hum ek single capacitor laga dete hain, to C equivalent will be K equivalent epsilon naught. Total area ho jayega A1 plus A2 plus A3 divided by D. If we assume as one single slab, tino ko mila ke ek slab assume kar lenge, to area ho jayega A1 plus A2 plus A3. To calculate the equivalent dielectric constant of this combination, C equivalent is C1 plus C2 plus C3. K equivalent epsilon naught A1 plus A2 plus A3 divided by D is equal to K1 epsilon naught A1 by D plus K2 epsilon naught A2 by D plus K3 epsilon naught A3 by D. So epsilon naught D, epsilon naught D cancel. K1 A1 plus K2 A2 plus K3 A3 divided by A1 plus A2 plus A3. Right. Okay, so these are simple, the series are parallel. Third one is L-shaped dielectric. If suppose in between the dielectric plates, if we put a L-shaped dielectric,
one of the two dielectric is L shaped of dielectric constant K1. And another dielectric is K2. Suppose ये half length है, this is d by 2, और K2 वाले का area है a by 2, on the left side area is a. We have to find this dielectric of equivalent capacitance of this combination first, and then we have to find the equivalent dielectric constant also. इसमें क्या है, देखो देखने में ऐसा लग रहा है कि हम दो अलग अलग तरह से सर्किट को डिवाइड कर सकते हैं. We can divide in two different way. Vertical divide करें या horizontal divide करें. Vertical division या horizontal division मतलब ऐसे तो ये L shape को हम अगर ऐसे vertically break करते हैं और another method is another it seems कि हम पहले इसको horizontally break कर लें और फिर दो को parallel में लगाएं. L shape को divide करने के दो अलग अलग तरीके हैं. We have to identify which one is correct and why. So, ऐसे ब्रेक कर सकते हैं that this K1 and K2 will be in series और उसके बाद नीचे वाले के साथ पैर. So in these two way, if we divide एक बार vertical एक बार horizontal, we have to find out which one is the way, which way is correct, और दूसरे में problem क्या है, what is wrong in the other. Yes, so third heading थी L shaped dielectric. अगर हमने किसी circuit में L shaped dielectric डाल दिया है, उस L shape को हमें break करना पड़ेगा. There are two methods. अब ये जो पहला वाला method, उसमें क्या किया हमने, equivalent एक बड़ा सा capacitor है C का और उसके बाद दो half half area के parallel. This is the first one, first method. फर्स्ट मेथड से जैसे हमने इसको डिवाइड किया है, दिस इज K1, K2 एंड K1. और दूसरा तरीका क्या था कि पहले दो ऊपर सीरीज में एक K1 और एक K2 और उसके साथ नीचे वाला K1 पैरेलल. नाउ वी हैव टू थिंक अ लॉजिक, इन दोनों में से कौन सा वाला गलत है, मतलब कौन सा वाला सही है कौन सा वाला गलत है एंड व्हाई. ये आ गया K1, the other one is having K2, और नीचे वाले में पूरे वाले में K1. अब क्वेश्चन समझ गया ना, हमें L शेप डायलेक्ट्रिक को डिवाइड करने के दो तरीके हैं. L को ऐसे पीछे कट रहे वर्टिकली और ये ऐसे हॉरिजॉन्टली कट रहे. सो वी हैव दीज टू डिफरेंट टाइप ऑफ डिवीजन ऑफ द सेम सर्किट. अब हमें पता करना है दोनों में सही कौन सा है. दोनों तो सही नहीं हो सकते कि दोनों से इक्विवेलेंट डिफरेंट आएगा. इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कैलकुलेटेड बाय दिस टू विल बी डिफरेंट. यस, कौन सा वाला सही है इसमें, पहला या दूसरा? First method or the second method, which method is correct? बताइए. The question समझ आ रहा है ना? Yes. इस L shape circuit को हम दो तरह से divide कर सकते हैं. हम किस तरह से करेंगे? First one is correct or the second one is correct? And why? Reason also. This is the first method of division of this L slab. और ये दूसरा method है. दोनों में से कौन सा वाला गलत है या कौन सा वाला सही है? Give the reason why the other one is not correct. Yes. कुछ तो बताओ, दोनों सही है?
Yes. First method is correct or second method is correct and why? Second method is correct. First method is not correct. First is not possible. It is not correct. Why it is not correct? Let's try to understand in terms of potential difference. जब भी हम दो कैपेसिटर को पैरेलल में लगाते हैं उनके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम होना चाहिए. कैसे पता करेंगे इनमें पोटेंशियल डिफरेंस सेम है या नहीं? इज इलेक्ट्रिक फील्ड सेम? इन दोनों में इलेक्ट्रिक फील्ड सेम होगी, K2 और K1. हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में, अगर वैक्यूम में इलेक्ट्रिक फील्ड हो E और वहां पर हम कोई डायलेक्ट्रिक डाल देते हैं, on inserting dielectric the field becomes E by K times. ऊपर वाले में E by K2 हो जाएगी, नीचे वाले में E by K1 हो जाएगी. और दोनों की डिस्टेंस तो सेम है, D by 2, D by 2. V का फॉर्मूला होता है E into D. So since potential difference across C2 and C3 is not same, cannot be same, they cannot be connected in parallel. Potential difference across C2 and C3 is not equal. Hence, it cannot be considered in parallel. So, पहला वाला जो method है वो गलत है. This method is wrong. We have to divide always from metal plate one positive plate to negative plate. क्योंकि positive में हर एक जगह potential same होता है. इसके हर एक point का potential अगर V1, इसके हर एक point का potential है V2. So potential difference across this whole combination will be equal. So if we assume this as a combination of C1, C2 and C3, second method is correct. बेटा ये समझ नहीं आया क्या? सॉरी रिपीट कर दे. एल शेप्ड डाइलेक्ट्रिक स्लैब को हम सर्किट में कैसे अज्यूम करेंगे, वर्टिकली कट करके या हॉरिजॉन्टली कट करके? क्योंकि एल शेप्ड फील्ड डायलेक्ट्रिक का भी फार्मूला नहीं होता है. डायलेक्ट्रिक जब डायलेक्ट्रिक कंप्लीटली फिल्ड हो, ओनली दैट केस वी हैव फार्मूला. सो हियर इन दिस पर्टिकुलर केस जब हम वर्टिकली डिवाइड करेंगे तो ऐसा लग रहा है कि एक C1 सीरीज में और उसके साथ C2 C3 पैरेलल में और C2 C3 को पैरेलल में निकाल के और फिर C1 के साथ सीरीज में. दिस सीम्स करेक्ट बट एक्चुअली इट इज इनकरेक्ट. क्यों? क्योंकि जो सेकंड और थर्ड कैपेसिटर है C2 और C3 उनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम नहीं है. पोटेंशियल डिफरेंस सेम क्यों नहीं है? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड सेम नहीं है. इलेक्ट्रिक फील्ड सेम नहीं है इसलिए पोटेंशियल डिफरेंस भी सेम होगा और उनको हम पैरेलल में कंसीडर. दीस टू कैन नॉट बी कंसीडर्ड टू बी कंसीडर्ड इन पैरेलल बिकॉज दे हैव डिफरेंट इलेक्ट्रिक फील्ड, दे हैव डिफरेंट पोटेंशियल. सेकेंड केस में आ जाते हैं ऑन द अदर साइड. जब हमने इसको हॉरिजॉन्टली डिवाइड किया तो K1 और K2 वाले दो कैपेसिटर सीरीज में आ गए. पहले वाले में हियर C1 इज कंप्लीटली फिल्ड विद K1 एप्सिलॉन नॉट, एरिया इज A by 2 एंड डिस्टेंस इज D by 2. C2 इज K2 एप्सिलॉन नॉट A by 2 डिवाइडेड बाय D by 2 एंड C3 विल बी K1 epsilon not A by 2, लेकिन इसके बीच में जो डिस्टेंस है वो है D. So in this case C1 C2 are in series and then C3 is in parallel. Equivalent capacitance आ जाएगी C1 C2 divided by C1 plus C2 and plus C3. This becomes equivalent capacitance. Correct. Yes. कुछ डाउट पूछा था आपने, क्लियर हो गया? Yes.
आपने पूछा था ना, किसने पूछा था? डायलेक्ट्रिक्स आर कनेक्टेड इन अ डिफरेंट शेप. हम उसको डिवाइड करते हैं और डिवाइड करके वी अज्यूम इट टू बी फर्स्ट कनेक्टेड इन सीरीज और फ्रॉम वन मेटलिक प्लेट टू अदर मेटलिक प्लेट वी ब्रेक दिस इट टू पैरेलल. अब और खतरनाक क्या हो सकते हैं कि हम कुछ डिफरेंट डिफरेंट टेढ़े मेढ़े शेप में डाल दें, जैसे ट्रायंगुलर वेज शेप में डाल दें. एग्जाम में आया था अभी जेई में कुछ लास्ट ईयर, लास्ट टू लास्ट ईयर 2019. इफ सपोज दीज आर द वेज इज नॉट अ परफेक्टली रेक्टेंगुलर शेप, इफ इट इज केप्ट एज अ ट्रायंगुलर वेज, क्या करते हैं सॉल्व कर ही लोगे सी इक्विवेलेंट में. अगर इसका डाइलेक्ट्रिक निकालना हो, इक्विवेलेंट डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, सारे डायरेक्टर को हटा के एक सिंगल डायरेक्टर अज्यूम कर लेंगे ऑफ इक्विवेलेंट एंड गैप इज डी. एक कर लेते हैं टेढ़ा मेढ़ा भी. नेक्स्ट इज दिस इज अ जेई क्वेश्चन. फाइंड द डायलेक्ट्रिक, फाइंड द इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस ऑफ the capacitor filled with two triangular slabs of dielectric as shown. K1 angle theta and the other one is K2 this distance is d and area is a. we have to find the equivalent capacitance of this combination. राइट ऐसे कुछ लाइव है. क्या करेंगे हम इसको सॉल्व करने के लिए, तो सपोज वी टेक लेंथ ऑफ दिस स्लैब इज एल, ब्रेथ ऑफ दिस स्लैब इज बी, एल इंटू बी इज ए, और ये जो डाइलेक्ट्रिक है, अब डाइलेक्ट्रिक फील्ड कैपेसिटर की थिकनेस चेंज होती जा रही है. थिकनेस कैसे चेंज हो रही है, डाइलेक्ट्रिक की जो लेंथ है बिटवीन एनी टू पॉइंट विल बी चेंजिंग. तो सपोज हम इसको कुछ एक एंड से एक्स डिस्टेंस पे ले लेते हैं, कंसीडर इट टू बी एक्स फ्रॉम वन ऑफ दीज टू, एक्स डिस्टेंस पे डी एक्स थिकनेस की एक छोटी सी स्लैब ले लेते हैं. So we are considering now at a distance of x dx thickness slab, जिसमें नीचे वाले की लेंथ y है, this length is y, ऊपर वाला बन जाएगा d minus y. What I am considering is these two dielectric. डायग्राम थोड़ा गंदा सा हो गया. ओके ये है dx थिकनेस, इसकी प्लेट्स के बीच में गैप है y, एंड डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इज k1. द अपर साइड वन दिस डाइलेक्ट्रिक द प्लेट कैपेसिटर इज d माइनस y, और ये आ जाएगा डाइलेक्ट्रिक ऑफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट k2.
सो ऐसे हमने दो छोटे छोटे कैपेसिटर अज्यूम कर लिए, पहला वाला है सपोज DC1, दूसरा वाला है DC2। इस पूरे कैपेसिटर के लिए हम एक साथ फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते बिकॉज अलग अलग स्ट्रिप का लेंथ अलग होगी, लेंथ अलग होगी मीन्स प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस डिफरेंट होगी। बेटा क्या समझ? राइट, सो ये दो छोटे छोटे कैपेसिटर ले लिए हमने, एक DC1 एक DC2, और ये दोनों आ जाएंगे सीरीज में। फ्रॉम दिस होल डाइलेक्ट्रिक स्ट्रैप एक छोटा सा डायग्राम फिर से बना लेते हैं। ये ऊपर की प्लेट थी अपर प्लेट, ये नीचे की प्लेट, और ये है एक स्लैब। वन स्लैब इज दिस ऑफ डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट K1, another slab is this of dielectric constant K2. एक एंड से x डिस्टेंस पे, एक एंड से x डिस्टेंस पे dx थिकनेस के हमने एक स्लैब ले लिए। और ऊपर की तरफ ये दूसरा आ जाएगा। तो ये दो छोटे छोटे कैपेसिटर जो बन रहे हैं, ये है DC1 और ऊपर वाला है DC2। ये दोनों कैपेसिटर्स टू स्मॉल कैपेसिटर्स कंसीडर कर लिए हमने, कंसीडर अ कैपेसिटर ऑफ थिकनेस dx एट अ डिस्टेंस x फ्रॉम वन एंड एज शोन इन द डायग्राम। DC1, DC2, these two are in series, और इन दोनों का सीरीज में हम कॉम्बिनेशन कैलकुलेट करेंगे। सीरीज में 1 upon C equivalent is equal to 1 upon C1 plus 1 upon C2 होता है, इसलिए D of 1 upon C equivalent is 1 upon DC1 plus 1 upon DC2। ये जो दो कैपेसिटर छोटे छोटे आ गए सीरीज में, हम इनको पहले सीरीज में कैलकुलेट करेंगे और फिर इसको x की लिमिट पर अप्लाई कर देंगे। x is starting from 0 to final limit will be L। बेटा पहले तो ये बताओ, ये समझ में आ रहा कुछ नहीं है, कुछ चाइनीज लग रही है, क्या डायग्राम क्या ड्राइंग है ये? फाइंड द कैपेसिटेंस ऑफ दिस कैपेसिटर, ये जेई 2019 का क्वेश्चन है, कैपेसिटर ऑफ कैपेसिटेंस एज शोन। Yes. बेटा किसी को डायग्राम समझ में आया? ये अमन, उदित, यस सर, डायग्राम समझ में आ रहा है? यस सर। प्लेट के एक एंड से एक्स डिस्टेंस पे डीएक्स थिकनेस के हमने एक स्लैब ले ली, और इसको जब दोनों तरफ ज्वाइन करेंगे तो नीचे की तरफ इसकी हाइट है वाई, दिस इज वाई, ऊपर वाले की जो लेंथ बचेगी गैप बिटवीन द प्लेट इज डी माइनस वाई। इंटीग्रेशन करने के लिए हमें क्या चाहिए? DC1 कितना आएगा? DC1 नीचे वाले का हो गया K1 epsilon naught। Area of this plate is how much? L dx।
sorry, b times dx divided by y. K1 epsilon naught area of this strip. स्ट्रिप का एरिया आ जाएगा b times dx upon y. ऊपर वाले का निकालेगा dc2. This is k2 epsilon naught. Area is again b times dx. और distance आ जाएगी d minus y. कैपेसिटेंस का क्या कैपेसिटर का कैपेसिटेंस k epsilon naught a by d. It will become k1 epsilon naught a by d. यार कुछ बोलो, आना समझ में आया नहीं आया? यस सर. आशुतोष आ रहा है, ऊपर जा रहा है, फिर से एक्सप्लेन करो. आशुतोष सर सारा नहीं आ पा रहा ये वाला डायग्राम, समझ में आ रहा है? यस सर डायग्राम तो आ गया. ये एक स्ट्रिप ले लिया हमने, पूरे को भूल जाओ, बस एक कैपेसिटर चूज कर दिया, एक नीचे वाला एक ऊपर वाला. कैपेसिटर के कैपेसिटर्स का फॉर्मूला होता है k epsilon naught a by d. नीचे वाले का k1 epsilon naught एरिया ऑफ दिस स्ट्रिप इज लेंथ व्हिच इज b इनटू ब्रेड्थ व्हिच इज dx. c बन गया इसका एरिया डिवाइड बाय y. नीचे वाले में y आ जाएगा, ऊपर वाले में b1 d minus y आ जाएगा. और ये है पैरेलल सीरीज में, तो 1 अपॉन dc1, dc1 आ गया k1 epsilon naught b dx. k1 epsilon naught b k1 epsilon naught b dx upon y. Plus d minus y upon k2 epsilon naught b dx. K1, K2, epsilon naught, BDX common. This will be K2 times Y plus K1 times B minus Y. D of C equivalent will be K1, K2, epsilon naught, BDX divided by K1D plus K2 minus K1 times Y. ये एलसीएम लेके सॉल्व कर लिया. अब इसमें वाई को एक्स में रिप्लेस करना पड़ेगा. वो कैसे निकालेंगे हम? वाई का रिलेशन वाई बाय एक्स इज टैन थीटा. वाई बाय एक्स इज टैन थीटा एंड व्हिच इज आल्सो इक्वल टू डी डिवाइडेड बाय एल. वाई बाय एक्स इज डी डिवाइडेड बाय एल.
y by x is d divided by l, so y is equal to d time x by l. उसको नीचे सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं. k1 k2 epsilon naught b dx divided by k1 d plus k2 minus k1 dx by l. k1 k2 epsilon naught b dx और नीचे आ जाएगा ये d common integrate this from the limit of 0 to l. The niche bhi x aa gaya, upar bhi x aa gaya, d to cql. k1 k2 epsilon naught b dx divided by k1 d plus k2 minus k1 times x d by l. बेटा ये कहां से आया? ये दोनों को हमने tan theta की वैल्यू पुट कर दी. This is the value of tan theta. y आ गया x के टर्म्स में, y को रिप्लेस कर दिया x के टर्म्स में, y is x d by l. वो dx लिखने पे थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा था, ऊपर नीचे का dx सेम लग रहा है, x d by l. और अब इसकी हम लिमिट अप्लाई करके, सो k1 k2 एप्सिलॉन नॉट b dx इज अ k1 d कॉमन 1 प्लस k2 माइनस k1 बाय k1. K1 K1 कट गया, K2 epsilon naught B divided by D. Ln 1 upon 1 plus X का integration क्या आएगा? Ln 1 plus K2 minus K1 upon K1 times X by L. Limit from 0 to L. अपर लिमिट पुट करोगे तो एल एन वन प्लस एल एन वन प्लस के टू माइनस के वन बाय के वन माइनस जीरो पुट करोगे तो आ जाएगा वन. माइनस एल एन वन आ जाएगा, एल एन वन इज जीरो. कितना है ये? डिवाइडेड बाय के टू माइनस के वन अपॉन के वन टाइम्स एल. Rn समझ आ रहा है क्या? लग तो नहीं रहा. K1 K2 ये नीचे का
नॉट, नीचे आएगा d इनटू k2 माइनस k1, और इधर आ जाएगा ln ऑफ k2 बाय k1. सभी पर पीछे वाली स्लाइड पे चले जाएगा. कहा आपने प्रिंस? सर पीछे वाली स्लाइड पे, इससे पहले वाली. आवाज नहीं आ रही, फिर से बोलो. सर मैं बोल रहा हूँ कि पीछे वाली स्लाइड पे चले जाइए एक बार. लास्ट स्लाइड. ओके सर, थैंक यू. ओके चलो, ये अब यहां से डिवाइड नॉट ए बाय डी कम एरिया लेंथ इनटू ब्रेथ द एरिया ऑफ दिस प्लेन को ए पुट कर देंगे के वन के टू एप्सिलॉन K1 K2 divided by K2 minus K1 epsilon naught times A K2 by K1. That is the answer. Ln K2 by K1. This is the equivalent. Silent. Single row directory. याद तो गया, पर थोड़ी मैथ इसमें लंबी हो गई, सो याद आती है तो लगा सकते हैं. हम इंटीग्रेट करना है, इंटीग्रेशन में भी डायरेक्ट नहीं कर सकते. पहले एक छोटा सा एलिमेंट लेना है, एक्स डिस्टेंस और डी थिकनेस का छोटा सा एलिमेंट ले लिया. तो कैनेडियन सीरीज और उसका एक क्यूरेट निकाल के फिर उसको इंटीग्रेट कर लेंगे फॉर द इंटायर. दीज टू कैपेसिटर्स आर कैनेडियन सीरीज क्योंकि दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस डिफरेंट है, बट दे कनेक्टेड वन आफ्टर अनदर. ठीक है, इसको फिर होमवर्क में एक बार देख लेना, समझ में आ जाता है. सी बात राइट. ओके आगे बढ़ते हैं. तो ये एक स्पेशल केस कर लिया हमने सिर्फ समझने के लिए कि जेईई मेंस के क्वेश्चन का लेवल क्या होता है. दिस इज जेईई मेंस 2019. नेक्स्ट इज डायलेक्ट्रिक के अंदर हमने फोर्स देख लिया. डायलेक्ट्रिक में बैटरी डालने पे क्या होता है. नेक्स्ट इज नाउ विल सी सम मिसलेनियस कॉन्सेप्ट ऑफ डायलेक्ट्रिक. ये जेईई का क्वेश्चन था 2019 का, वन ऑफ दिस सेट. सो इंटीग्रेशन करके हम कैलकुलेट कर सकते हैं, बट वी हैव टू फर्स्ट कनेक्ट एस कंसीडर अ स्मॉल रेक्टेंगल और अ स्मॉल एरिया फॉर विच वी फाइंड द कैपेसिटेंस एंड देन वी इंटीग्रेट. तो ये थोड़ा ट्रिकी था, मतलब एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन करने नहीं होते क्योंकि टाइम कंज्यूमिंग भी है और गारंटी भी नहीं है कि वो सही होंगे कि नहीं एग्जाम में. यूजली पहले से किया हो तो अलग बात है, अगर एग्जाम में नया क्वेश्चन ऐसा दिखता है तो यूजली हमें इसको अवॉइड करना होता है रिसर्च क्वेश्चन. ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं हम. कुछ मिसलेनियस कॉन्सेप्ट जैसे कॉन्सेप्ट ऑफ स्विच. जब हम सर्किट में स्विच कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है, सर्किट में जिस भी ब्रांच में हम स्विच कनेक्ट करेंगे मतलब वहां पर हमने एक नया पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर दिया, एक नया पाथ क्रिएट कर दिया. जैसे एग्जांपल है, आई एम टेकिंग विद द हेल्प ऑफ सम ऑफ द क्वेश्चन ओनली. दिस इज द सर्किट,
और इसके बीच में एक स्लिट लगा हुआ, ये भी एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है, सी टू सी टू सी एंड सी। A battery of V potential is connected across it. Switch is initially open. Switch is initially open. Switch is initially open. और ये जो यहाँ पे बैटरी लगी है V volt की लगी है. Question is, find the charge passed through the switch when capacitor is, when passed through the wire when capacitor is. Find the charge passed by the battery or charge. When switch S is closed. Right, ये जो switch है अभी open है initially open है, तो इसमें कितना charge है? जैसे हम स्विच को क्लोज कर देंगे, then we will have to find out how much charge will flow through it. जब ये स्विच ओपन है इसका मतलब बीच में कुछ कनेक्टेड नहीं है, when we then the switch is open matlab beech mein koi wire nahi hai, aisa assume kar lete hain there is nothing connected in between. Us time pe circuit mein upar c aur 2c aa gaya series mein, this is c and 2c when switch is open. C and 2C in series में नीचे आ गया 2C और C series में there is a battery. So what is the total equivalent capacitance of this circuit? Equivalent capacitance is ऊपर का 2C by 3, नीचे का 2C by 3. So initially that charge which is equivalent capacitance is 4C by 3. So initially that charge which is provided by the battery is C equivalent to V. Will become 4 CV by 3. The total charge provided by the battery initially is 4 CV by 3 when switch is open. जब हम स्विच को क्लोज कर देंगे तो सर्किट का थोड़ा पैटर्न चेंज, और ये 4 2 CV by 3, 2 CV by 3. So either be plus 2 CV by 3, 2 CV by 3. Similarly, niche wale plate mein bhi 2 CV by 3 is divided into the each branch. Total charge. By 3 and which is divided into these two branches. Jab switches ko humne close kar diya, when switch is closed, then what happens is we can consider C and 2C in parallel. Similarly, we can consider another C and 2C in parallel, and then a battery is connected across their series combination. When switches is closed, यहाँ पे जो स्विच लगा था हमने उसको क्लोज कर दिया, then we can connect, we can assume a battery is connected in between.
न्यू कैपेसिटेंस ऑफ दिस सर्किट विल चेंज, क्योंकि अभी सी और टू सी आगे पैरेलल में, फिर टू सी और सी पैरेलल में आगे, एंड बोथ विल बी इन सीरीज. सो सी एंड टू सी इज थ्री सी, टू सी एंड सी इज थ्री सी, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस विल बिकम थ्री सी बाय टू. Charge provided by the battery is equal to C current to V, so that is 3 times CV by 2. Now in this condition, when the final, in the final steady state, this much charge is provided by the battery, 3 CV by 2. The first question was, when we have switched S to close, then how much charge is provided by the battery? Battery ne pehle charge diya tha Q1, abhi charge diya hai Q2. The charge provided by the battery due to the charge provided by the battery due to this switch closing will be Q2 minus Q1. Extra charge delivered by the battery when switch is closed. Extra charge given by battery on closing the switch. It will be delta, that is final minus initial. Final is 3 CV by 2, initial is 4 CV by 3. 3 CV by 2 minus 4 CV by 3. This is the extra charge that battery delivers as soon as we close the switch. So that becomes CV by 6, CV by 6. On closing the switch, CV by 6 amount of charge. Extra charge is delivered by the battery. Right? बैटरी से ज्यादा चार्ज क्यों निकल रहा है अभी, क्योंकि बैटरी ओवरऑल सर्किट का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस चेंज हो गया है, सर्किट में ज्यादा चार्ज आएगा बैटरी से, एंड देयरफॉर इट विल हैव मोर, नाउ इट विल हैव मोर चार्ज एंड मोर कैपेसिटेंस. बट हमें ये नहीं बताना, हमें ये भी बताना था कि वायर में कितना चार्ज पास होगा. फाइनली चार्ज पास्ड बाय द बैटरी व्हेन स्विच इज क्लोज्ड. सेकेंड हमें ये बताना है, फाइंड द चार्ज दैट इज पासिंग थ्रू द स्विच व्हेन इट इज क्लोज्ड. द पी और क्यू के बीच में स्विच है, हाउ मच चार्ज इज पास थ्रू दैट ऑन क्लोजिंग द स्विच. हम सर्किट एनालिसिस कर रहे हैं, स्विच वाले क्वेश्चन में क्या क्या करना हो सकता है. स्विच क्लोज करने पे सर्किट का कनेक्शन चेंज हो सकता है, सर्किट का कनेक्शन चेंज हो गया मतलब उसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस चेंज हो जाएगा. Equivalent capacitance change हो जाएगा तो total charge change हो जाएगा. Total charge change हो जाएगा means the charge distribution on each capacitor will also change or may also change. पहले वाले केस में कितना था? 4 CV by 3 और वो 2 CV by 3 ऊपर नीचे divide हो गया. Now this charge is 3 CV by 2. और ये अलग अलग डिवाइड हो जाएगा, जिसका चार्ज ज्यादा है, जिसका कैपेसिटेंस ज्यादा है उसमें ज्यादा चार्ज जाएगा. इट विल बी डिवाइडेड इन द रेशियो ऑफ द कैपेसिटी, तो यहाँ पे डबल इस पे सीवी और इस पे सीवी बाई यहाँ पर हमें ये पता करना है कि इस बैटरी के थ्रू कितना जो वायर है इसके थ्रू बिटवीन पी एंड क्यू हाउ मच चार्ज हैज पास्ड. कैसे पता करें? वी कंसीडर दीज टू प्लेट्स. ये दोनों प्लेट में बाहर से कोई वायर नहीं आया, देयर इज नो अदर कनेक्शन देन द स्विच. स्विच को करंट करने पर ही इस सिस्टम का चार्ज चेंज हो सकता है.
only on closing the switch S, these two plate combination, because it is an isolated system, that charge can change. On closing the switch, इस प्लेट पे फाइनल चार्ज कितना है, ये जो सिस्टम बनाया हमने फॉर द आइसोलेटेड सिस्टम ऑफ दीज टू प्लेट्स, फाइनल चार्ज था इस पे राइट साइड में सीबी है, लेफ्ट साइड में माइनस सीबी बाई टू, सीबी बाई टू, ये प्लस सीबी और ये माइनस सीबी बाई टू, सो आ गया सीबी बाई टू. इनिशियल देखते हैं, इनिशियल इससे कितना चार्ज था टोटल ऑन दिस सिस्टम, इधर माइनस टू सी वाई थ्री, इधर टू सी वाई थ्री, इनिशियल चार्ज ऑन दिस सिस्टम वाज जीरो, फाइनल चार्ज इज सी वी बाई सिक्स. सो हाउ मच चार्ज इज डिलीवर्ड बाय दैट, हाउ मच चार्ज इज डिलीवर्ड बाय दैट स्विच, सी वी बाई टू, क्योंकि इनिशियल चार्ज तो इस पे जीरो है, क्यू आई ऑन दिस सिस्टम इज जीरो. इनिशियल चार्ज इज जीरो एंड फाइनल चार्ज इज सी वी बाई टू. सो चार्ज दैट पासेस थ्रू द स्विच, ये इस सिस्टम में चार्ज जो भी निकलेगा या आएगा, that will be only through the switch because it is not connected to the battery anywhere. Charge pass through switches, final minus initial, final is CV by 2 or initial is 0. So, kitna charge is capacitor ke through flow karta hai on closing the switch, that is CV by 2. सर्किट में स्विच क्लोज करने पर सर्किट का कनेक्शन चेंज हो गया, कनेक्शन चेंज हो गया तो कैपेसिटर चेंज हो गया, कैपेसिटर चेंज हो गया तो बैटरी का चार्ज चेंज हो गया. फिर हमें बैटरी का चार्ज नहीं, हमें यही करना था कि स्विच क्लोज करने पर स्विच के थ्रू कितना चार्ज पास कर रहा है. तो जो स्विच वाली वायर है वो एक आइसोलेटेड सिस्टम से कनेक्टेड थी, उसमें टोटल इनिशियल चार्ज और टोटल फाइनल चार्ज दोनों का डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे. द डिफरेंस इन द फाइनल एंड इनिशियल चार्ज विल बी द टोटल चार्ज दैट इज पास्ड थ्रू दैट, that is passed through that wire, which comes out CV by. Third part is in the same question, calculate the heat produced. Heat produced ka formula kya tha Vineet? Heat produced in any circuit kaise calculate karte hain? हीट प्रोड्यूस का फॉर्मूला क्या होता है, वर्क डन बाय बैटरी, बैटरी ने जितना वर्क किया उसमें से कुछ तो स्टोर हो जाएगा एनर्जी के फॉर्म में, दैट इज इंक्रीज इन द एनर्जी. वर्क डन बाय बैटरी माइनस चेंज इन पोटेंशियल, चेंज इन एनर्जी ऑफ द कैपेसिटर, दैट डिफरेंस इज गोइंग इन द फॉर्म ऑफ हीट. So, work done by battery minus final energy minus initial energy. Battery ने कितना work done किया? Battery has provided an extra charge of CV by 6.
स्विच को क्लोज करने पे बैटरी में जो एक्स्ट्रा चार्ज बैठ के होगा दैट इज सीवी बाय सिक्स. सो वर्क डन बाय बैटरी इज क्यू इनटू वी. फाइनल एनर्जी इज हाफ. फाइनल पोटेंशियल आया था कितना, थ्री सी बाय टू. थ्री सी बाय टू वी स्क्वायर माइनस हाफ 4c by 3v square. और ये q था cv by 6. minus 3c by 4v square minus 2c by 3v square. cv square by 6. CV square by 6 minus CV square by 12. This should be calculation. CV square by 12, this is the heat loss. So on closing the switch, these are the three type of circuit. Circuit में कुछ combination change हो जाएगा, नया capacitor change हो जाएगा, और राइट. सो बेटा ये वो जो कॉन्सेप्ट है ना, ये थोड़ा जेई में ऐसे एचसीएल में आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे. कॉन्सेप्ट ऑफ स्विच किसी भी सर्किट में, ऐसे हम कलेक्टर करंट वाले सर्किट में भी करेंगे. जहां पर भी स्विच है, स्विच का मतलब इट डज नॉट हैव एनी रेजिस्टेंस, लेकिन जब तक ये ओपन होगा तब तक इनफाइनाइट रेजिस्टेंस. इनफाइनाइट रेजिस्टेंस मीन्स नो चार्ज विल पास थ्रू इट. उसको हम गायब भी कर सकते हैं वहां पे. व्हेन स्विच इज ओपन वी कैन अज्यूम दैट नथिंग इज कनेक्टेड. राइट. सो जैसे यहाँ पे जब ये स्विच ओपन था तो ऊपर वाले ब्रांच में सी और टू सी को सीरीज में ले लेंगे, नीचे वाले में टू सी और सी को सीरीज में ले लेंगे, एंड देन वी कनेक्ट देम इन पैरेलल अकॉर्डिंगली. ओवरऑल कैपेसिटेंस, ओवरऑल कैपेसिटेंस से हम कैलकुलेट कर लेंगे ओवरऑल चार्ज. द चार्ज डिलीवर्ड बाय बैटरी इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कम्स आउट 4c बाय 3. सो चार्ज गिवन बाय बैटरी इज 4cv बाय 3, और वो दोनों ब्रांचेस में आइडेंटिकली डिवाइड हो जाएगी बिकॉज दोनों के कैपेसिटेंस सेम. चार्ज इज डिवाइडेड इक्वली इन बोथ द ब्रांचेस बिकॉज बोथ ब्रांचेस आर सेम. और फिर हमने यहाँ पे ये चार्ज डिवाइड कर लिया, तो माइनस टू टू सी वी बाई थ्री, टू सी वी बाई थ्री और ईच ऑफ द कैपेसिटर. जब स्विच को क्लोज कर देंगे बीच में वायर आ जाएगा, तो सी और टू सी पैरेलल में आ गए, टू सी और सी पैरेलल में आ गए, एंड देन दे आर कनेक्टेड इन सीरीज. न्यू इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, new equivalent capacitance on closing the switch changes to 3c by 2. switch close karne pe potential difference p aur q ke beech pe jab tak equally ho jata hai tab tak charges flow karenge. pehle p aur q when switch is open are a different potential, when switch is closed p and q are connected, they will come at same potential, and to make them at same potential some charge will flow from either p to q or q to p. चार्ज कितना फ्लो हुआ है ये कैलकुलेट करना है. अगर बैटरी से तो बैटरी प्रोवाइडेड द फाइनल चार्ज माइनस इनिशियल चार्ज, दैट डिफरेंस विल बी द टोटल चार्ज प्रोवाइडेड. द सेकंड हमें ये बताना था कि इस वायर के थ्रू एस के थ्रू कितना चार्ज पास हो रहा है. सो दीज टू प्लेट्स कैपेसिटर, दीज टू प्लेट्स ऑफ द कैपेसिटर, अगर हम इसको एक सिस्टम अज्यूम कर लें
देन द ओनली कनेक्शन थ्रू द सर्किट इज दिस वायर. इसमें पहले चार्ज कितना था? जीरो, क्योंकि लेफ्ट में माइनस टू वी बाई सी टू सी वी बाई थ्री, राइट साइड में प्लस टू सी वी बाई थ्री, दोनों मिलकर हो गया जीरो. इनिशियली टोटल चार्ज इज जीरो एंड फाइनली राइट साइड वाले पे आया था सी वी. और ये चार्ज कैसे गया? The parallel combination, the charge is divided in the capacitance ratio. So now we have the final charge of this system is plus CV by 2. So CV by 2 और पहले था 0. So जो जितना भी charge इस capacitor पे है system पे वो किधर से किधर क्या होगा? Q से B की तरफ. And that charge is how much? CV by 2. And this charge has passed from Q to P, क्योंकि इसमें charge पॉजिटिव आ रहा है. हमने स्विच को क्लोज किया, स्विच के थ्रू क्यू से पी की तरफ सीवी बाय टू चार्ज मूव करेगा, सो दैट देयर फाइनल पोटेंशियल बिकम इक्वल. फर्स्ट थिंग, दोनों के फाइनल पोटेंशियल इक्वल हो गए. बट नाउ सेंस चार्ज इज मूविंग, कैपेसिटर चार्ज इज चेंजिंग, सो देयर इज सम एनर्जी लॉस. एनर्जी लॉस होता है हीट के फॉर्म में, और उसका फॉर्मूला वर्क डन बाय बैटरी माइनस work done by battery minus total increase in the energy. Total work done by battery, total work done by battery कैसे निकालते हैं? Total work done by battery is extra charge provided, क्योंकि battery का potential constant होता है. The potential of battery is constant, so work done will be Q into V. Battery ने charge provide किया था CV by 6. वर्क डन बाय बैटरी आ जाएगा CV by 6 Q into V. This is the work done by battery minus increase of potential energy. Increase of energy is stored. Energy is final minus energy. ठीक है? Final energy is half CV square minus half 4C by 3 into V square. ठीक है? So ऐसे हम कैलकुलेट कर लेते हैं हीट प्रोड्यूस्ड यानी सर्किट ऑन क्लोजिंग द स्विच. तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है एचसी वर्मा में और जेई में भी, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं स्विच वाले. हम फ्राइडे क्लास में कुछ और एग्जांपल्स करेंगे. ठीक है, विल कंटिन्यू फ्रॉम हियर इन द नेक्स्ट क्लास. शायद थोड़ा टाइम हो गया है, इसको आप एक बार रिवाइज कर लो, अभी देख लो, अभी डाउट हो तो पूछ लेना. थोड़े हमने आज ना कॉन्सेप्ट कम किए, बट दिस इज समथिंग इम्पोर्टेंट, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट ऐसे बुक में नहीं है, एनसीईआरटी में नहीं है. दिस इज फॉर सॉल्विंग स्विच कॉन्सेप्ट. जो स्विच करंट करते हैं, स्विच करंट करने से सर्किट चेंज हो जाता है. सर्किट चेंज होता है मतलब न्यू कैपेसिटेंस, न्यू चार्ज, न्यू बैटरी, न्यू पोटेंशियल, राइट? ओके, इसको बेटा रिवाइज करेगा, नहीं होगा हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं. ठीक है, ओके, आई विल शेयर दिस नोट्स. थैंक यू थैंक यू.